पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी उद्घाटन केलेल्या मुंबईतील बहुचर्चित अटल सेतू पुलाची केवळ भारतातच नाही तर जगभरात चर्चा झाली अठरा हजार कोटी रुपये खर्चून तयार केलेला एकवीस किलोमीटरचा हा सागरी मार्ग नवी मुंबईला मुंबईशी जोडतो परंतु आता मान्सूनच्या पहिल्याच पावसात अटल सेतू प्रकल्पाचा रस्ता खचल्याचे फोटो सोशल मीडियावरती व्हायरल झाले इतकंच नाही तर काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष नाना पटोलेंनी अटल सेतूवर भेगा पडल्याचा आरोप करत भाजपवर जोरदार निशाणा साधला नानांच्या आरोपांना उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसांनीही जोरदार उत्तर दिलं परंतु राजकीय आरोप प्रत्यारोपांच्या गदारोळात अटल सेतूवर खरंच तडे गेलेत का रस्ता नेमका कुठे खचलाय या प्रश्नांचं स्पष्टीकरण अधिकाऱ्यांकडून देण्यात आलंय अटल सेतू प्रकरणात राजकीय वादानंतर आतापर्यंत काय घडलं याबद्दल पुढच्या काही मिनिटांमध्ये समजून घेऊयात मुंबईत सुरू असलेल्या पावसामुळे नागरिकांना प्रवास करताना मोठ्या अडचणींचा सामना करावा लागतोय अशातच पावसामुळे अटल सेतूवरील रस्ता खचल्याचे फोटो सोशल मीडियावरती व्हायरल झाले रस्त्याच्या कडेला फूटवर भेगा पडल्याचे फोटो पाहून अनेकांना धडकी या घटनेची माहिती मिळताच काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष नाना पटोले घटनास्थळी दाखल झाले अटल सेतूला भेगा पडल्याची बातमी चिंताजनक असून आम्ही या प्रकरणात सरकारचा भ्रष्टाचार उघड करू असं म्हणत हायकोर्टाने या प्रकरणाची दखल घेऊन चौकशी करावी अशी मागणी नाना पटोलेंनी केली नाना पटोले काय म्हणाले ते एकदा पहाच आ, कभी भी एक बड़ी हानि हो सकती है और इसलिए माननीय हाईकोर्ट ने भी इसमें सुमोटो ये सब मूवमेंट को हाथ में लेकर ये सरकार से पूछना चाहिए नहीं तो ये बड़ा प्रलय के सामने हमारे राज्य को जाना पड़ेगा और भ्रष्टाचार के माध्यम से ये लोग देश राज्य की जनता को कैसे लूट रहे और ये सब पैसा बैंक के कर्जों से और राज्य में आज ढाई लाख करोड़ के ऊपर से कर्जा इस राज्य पे इस सरकार ने बनाया है और कर्जा हो, कर्जे पे कर्जा लेकर राज्य की जनता को कर्जे में डुबाने का काम और उसमें भ्रष्टाचार करने का काम ये सरकार कर रही है और ये भ्रष्टाचार का परिणाम है कि तीन महीने पहले बना हुआ ये ब्रिज जो है अटल ब्रिज अटल बिहारी वाजपेयी आदरणीय रहे उनके नाम से भ्रष्टाचार करने वाली महाराष्ट्र की भाजपा प्रणीत सिंधे की सरकार आपको देखने मिल रही है महाराष्ट्र में बिल्कुल विधानसभा में ये मुद्दा हम उठाएंगे राज्य और योगा योग में ये राज के के तरफ है और मुख्यमंत्री को इसका जवाब देना पड़ेगा और पूरी ताकत के साथ ये बात हम में रखेंगे। अटल सेतु नाना सरकार टीका के अटल सेतु वही प्रकार गे नहीं सेतु लिखा धोका नहीं है अप्रोच रोड का फोटो स्पष्टीकरण उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडन एक्स वर दिया अटल सेतु बदनाम करना बंद करा यांना निर्माण करणं जमलं नाही परंतु बदनाम करण्यात यांचा हात कोणी पकडू शकत नाही फोटोत दिसणाऱ्या रस्त्यावरील भेगा या अटल सेतूवरील नसल्याचं स्पष्ट दिसत आहे अशी टीका भाजपच्या एक्स नाना पटोलेंवर करण्यात आली अटल सेतूवरील रस्ता खचल्याच्या प्रकरणानंतर काँग्रेस आणि भाजपच्या आरोप प्रत्यारोपांच्या फैरीनंतर आता प्रशासनाने या घटनेवरती स्पष्टीकरण दिलंय अटल सेतू प्रकल्पाचे प्रोजेक्ट हेड कैलाश गंत्रा काय म्हणाले ते एकदा ऐका ऐकाय कई बार क्या होता है लोग बात का बतड़ बना देते हैं राई का पहाड़ बना देते हैं अटल सेतु जैसे आप अगर आप मुंबई से आ रहे होंगे तो आपने अटल सेतु देखा होगा नॉर्मल ट्रैफिक चालू है कहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं जब भी कोई एक बड़ा सेतु बनता है तो उसमें तीन पार्ट रहते हैं एक तो जो है मेन ब्रिज रहता है उसके रैम्प रहते हैं कनेक्टिंग एंड देन उसके अप्रोच रोड होते हैं तो ये जो कल का इंसिडेंट जो आया हुआ है मीडिया में वो अप्रोच रोड का है एंड दीज आर दी माइनर क्रैक्स और उसकी वजह से कोई ट्रैफिक जैसे आप देख रहे होंगे कि ट्रैफिक पूरा कहीं रुका हुआ नहीं है ट्रैफिक कंटिन्यूस चल रहा है पब्लिक को यही है जहां काम चल रहा है वहां पे बैरिकेशन लगा के पब्लिक सेफ्टी के लिए वर्कमैन सेफ्टी के लिए बैरिकेशन लगा के वो जो एंड वो रोड इंडस्ट्री में दैट इज नॉर्मल अगर कहीं पे भी कुछ माइनर काम आता है अगर आप कहीं पे भी नेशनल हाईवे में कहीं पे भी आप चले जाइए एक्सप्रेस में भी चले जाइए अगर कहीं कुछ कम्प्लेन्ट्स है तो उसको बैरिकेशन देकर जो है उसको अटेंड किया जाता है अगर आप अपना नया घर भी बनाते हो तो नया घर बना के जब रहने जाते हो तो छोटा मोटा आपका कुछ काम रहता है तो आप उसको अटेंड करवाते तो हो तो सिमिलरली ये जो है अनफोर्सिंग सर्कमस्टेंसेज में क्योंकि ये जो है अगर आप देखोगे अब ये जो अप्रोच रोड है ये लास्ट मोमेंट में जब बनाया गया है टू मेक द ट्रॉफिक ऑपरेशनल बिटवीन मुंबई एंड नवी मुंबई कोस्टल रोड नहीं आ पा रहा था तो उसके लिए लास्ट सेप्टेम्बर अक्टूबर में ये डिसीजन लिया गया था अभी यहां पे ये जो अप्रोच रोड बना है आप पीछे में देखोगे तो खाड़ी है तो खाड़ी का पानी कंटिन्यूअस आता है एंड अभी जस्ट अपना एक समर खत्म हुआ है समर खत्म होकर बारिश आ रहा है तो बारिश और समर तो ये हीट और कुल cool जब होता है रोड का तो इवन दो कॉम्पेक्टेड मिट्टी उसमें जो है ये नेचुरल फिनमिना है कि उसमें क्रैक्स डेवलप होता है तो वो क्रैक्स डेवलप जो हुआ है तो उसको अटेंड करने का ऑलरेडी काम चालू है एंड आप देखेंगे कि भाई शाम तक के ये जो है पब्लिक के लिए कंप्लीट दोनों वे खोल दिया जाएगा रास्ता खचले से मान्य करते ना ये घटना किरकुसू सुरू है असं स्पष्टीकरण प्रशासनाकडून देण्यात आलं आहे त्यामुळे आता या प्रकरणावर पुढे काय होतं याकडे सर्वांचं लक्ष असणार आहे याबद्दल तुम्हाला काय वाटतं हे आम्हाला कमेंट बॉक्समध्ये नक्की कळवा असेच माहितीपूर्ण व्हिडिओ पाहण्यासाठी मुंबईतच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करायला विसरू नका